जंगल में तोता और उसकी पत्नी शांतिपूर्वक रहते थे। पास ही सांप अपने बच्चों के साथ बिल में रहता। एक दिन आग लगी, सब भागे। तोते ने देखा सांप के बच्चे फंसे हैं, मां सांप कहीं नहीं। तोती ने रोका, पर तोते ने कहा, बच्चे हैं, इंसानियत सबसे बड़ी होती है। वो उड़कर बच्चों को बचाता है। आखिरी उड़ान में खुद जलकर राख हो जाता है। तोती रोती रह जाती है और सांप सिर झुकाए आंसू बहाता है।